नमस्कार दोस्तों। बसंत पंचमी के पावन अवसर पर महाकवि कालिदास की ये कहानी सबसे अधिक प्रेरणादायक है। ये हमें सिखाती है कि विद्या केवल रटने से नहीं बल्कि सच्ची लगन और माँ सरस्वती की कृपा से प्राप्त होती है। महाकवि कालिदास और माँ सरस्वती की कथा। प्राचीन काल में कालिदास नाम के एक व्यक्ति थे जिन्हें उनकी मूर्खता के लिए जाना जाता था। कहा जाता है कि वे जिस डाल पर बैठते थे उसे ही कुल्हाड़ी से काट रहे थे। उस समय की एक बहुत ही विदुषी यानी विद्वान राजकुमारी थी जिनका नाम विद्योत्मा था। उन्होंने प्रतिज्ञा की थी कि वे उसी से विवाह करेंगी जो उन्हें शास्त्रार्थ यानी ज्ञान की चर्चा में हरा देगा। कई विद्वान उनसे हार गए तो अपमान का बदला लेने के लिए उन्होंने राजकुमारी का विवाह धोखे से कालिदास से करवा दिया। विवाह के बाद जब राजकुमारी को पता चला कि कालिदास तो अनपढ़ और मूर्ख हैं, तो उन्होंने कालिदास को तिरस्कृत करते हुए महल से निकाल दिया और कहा, जब तक ज्ञान प्राप्त न कर लो वापस मत आना। कालिदास को अपनी अज्ञानता पर बहुत ग्लानि हुई। उन्होंने माँ सरस्वती की कठोर तपस्या करने का निर्णय लिया। वे कई दिनों तक भूखे प्यासे रहकर माँ की आराधना करते रहे। उनकी सच्ची निष्ठा और अटूट लगन देखकर माँ सरस्वती प्रसन्न हुई और उन्होंने कालिदास को अपार बुद्धि और विद्या का वरदान दिया। माँ के आशीर्वाद से कालिदास के भीतर ज्ञान का सागर उमड़ पड़ा। जब वे वापस महल लौटे तो उन्होंने द्वार खटखटाते हुए संस्कृत में कहा, अनावृत्त कपाटम द्वारम देहि, द्वार खोलो। विद्योत्मा ने जब उनके बोलने का ढंग सुना तो वो चकित रह गई। आगे चलकर वही कालिदास अभिज्ञान शाकुंतलम और मेघदूतम जैसे महान ग्रंथों के रचयिता बने और आज वे विश्व के सबसे महान कवियों में गिने जाते हैं। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इच्छा शक्ति की जीत। यदि मनुष्य के मन में कुछ सीखने की सच्ची तड़प हो तो वो शून्य से शिखर तक पहुंच सकता है। निरंतर अभ्यास। ज्ञान प्राप्त करने के लिए अभ्यास और धैर्य बहुत जरूरी है। अभिमान का त्याग। राजकुमारी का अहंकार और कालिदास की सरलता ये बताती है कि ज्ञान हमेशा विनम्रता के साथ आना चाहिए। बसंत पंचमी पर विशेष। बसंत पंचमी के दिन हम केवल किताबों की पूजा नहीं करते बल्कि अपने भीतर की अज्ञानता को दूर करने का संकल्प लेते हैं। माँ सरस्वती को शारदा भी कहा जाता है, जिसका अर्थ है जो ज्ञान देकर अज्ञान के अंदर